अरे मम्मा ये लो मोमो तैयार हो गया। अरे वाह टोबो बहुत बढ़िया, आ जाओ खाते हैं। अरे लेकिन टोबो बेटा ये लाल चटनी तो है ही नहीं, जाओ मार्केट से लेकर आओ। अरे मम्मा मेरे जाने के बाद तुम मोमो खा लोगी। अरे क्या टोबो तुम्हें इतना विश्वास नहीं है, मैं अकेले कैसे मोमो खा लूंगी। अरे ठीक है मम्मा मैं दुकान से चटनी लेकर आता हूँ, लेकिन मोमो खाना मत। अरे चलो टोबो तो चला गया, मैं छुपा कर चटनी रखी हुई थी। मेरा तो बस एक बहाना था टोबो को भगाने के लिए। चलो मैं जल्दी जल्दी ये मोमो खत्म कर देती हूँ। अरे वाह मोमो खाकर तो मजा आ गया। अरे ये क्या टोबो बेटा तुम कब आए? अरे मम्मा मैंने सारी बातें सुन ली। अरे तो टोबो बेटा मैं क्या करूँ, मुझे भूख लगा था तो मैंने खा लिया। ये देखो तुम्हारे लिए मोमो बचाई हूँ। अरे मम्मा ये लो, और आप लोग वीडियो को लाइक कर दो।